स्वागत है सीबी कार्टून नेटवर्क। सुबह का समय था। हरे भरे जंगल में हल्की धूप पेड़ों के बीच से जमीन पर पड़ रही थी। पक्षी चहचहा रहे थे और हवा में ठंडक थी। जंगल के बीच एक बड़ा सा बरगद का पेड़ था, जहां अक्सर सभी जानवर इकट्ठा होते थे। आज भी वहीं पर कई जानवर जमा थे। हाथी, हिरण, भालू, शेर, खरगोश, बंदर, तोता, सांप, मगरमच्छ, बैल, घोड़ा, मोर और ऊंट। बंदर पेड़ से उल्टा लटकते हुए बोला, बंदर, अरे दोस्तों, आज क्या करें? हर दिन वही घूमना फिरना, कुछ मजेदार खेल खेलते हैं। खरगोश उछलते हुए बोला, खरगोश, हाँ, चलो दौड़ लगाते हैं। घोड़ा हंसते हुए बोला, घोड़ा, दौड़ में तो मैं ही जीतूंगा। मोर अपने पंख फैलाकर बोला, मोर, नहीं नहीं, आज कुछ नया खेल खेलते हैं। तभी छोटा सा तोता उड़कर आया और बोला, तोता, मुझे एक मजेदार खेल याद आया है, लुका छिपी। सभी जानवर एक साथ बोले, वाह, यही खेलेंगे। अब सवाल था कि धप्पा कौन बनेगा। बंदर बोला, चलो चिट्ठी डालते हैं। पेड़ की पत्तियों से चिट्ठी बनाई गई और सबके नाम लिखे गए। तोते ने अपनी चोंच से एक पत्ती उठाई। सबकी नजरें उस पत्ती पर थी। तोता बोला, धप्पा बनेगा। हाथी। सब हंस पड़े। हाथी थोड़ा घबरा गया। हाथी, अरे, मैं इतना बड़ा हूँ, मैं कैसे ढूंढूंगा? शेर मुस्कुराकर बोला, तुम्हारी सूंड इतनी लंबी है, सब ढूंढ लोगे। सब हंसने लगे। हाथी ने पेड़ के तने की तरफ मुंह करके आंखें बंद की और जोर से गिनने लगा। हाथी, 1, 2, 3, 4, 5। जो नहीं छुपा वो पकड़ा जाएगा। और सारे जानवर भागकर छिपने लगे। अब जंगल में हर जानवर अपनी अपनी जगह ढूंढ रहा था। बंदर पेड़ की सबसे ऊंची शाखा पर जाकर पत्तों के पीछे छिप गया। हिरण झाड़ियों के बीच चुपचाप खड़ा हो गया। खरगोश मिट्टी के छोटे बिल में घुस गया। शेर बड़ी चट्टान के पीछे लेट गया। तोता हरे पत्तों के बीच बैठ गया ताकि दिखे ही नहीं। सांप सूखी लकड़ी के पास लिपटकर पड़ा रहा। मगरमच्छ तालाब के किनारे कीचड़ में छिप गया। बैल घास के बड़े ढेर के पीछे खड़ा हो गया। घोड़ा पेड़ों के बीच शांत खड़ा हो गया। मोर झाड़ी के अंदर अपने पंख समेटकर बैठ गया। ऊंट लंबी झाड़ियों के पीछे बैठ गया। हाथी गिनती पूरी करके बोला, मैं आ रहा हूँ। अब हाथी जंगल में धीरे धीरे सबको ढूंढने लगा। सबसे पहले उसे पेड़ की शाखाएं हिलती हुई दिखी। हाथी बोला, अरे, ऊपर कौन है? बंदर घबरा गया और शाखा से फिसलकर नीचे गिर गया। हाथी, पकड़ लिया। बंदर हंसते हुए बोला, अरे यार, इतनी जल्दी कैसे पकड़ लिया? अब हाथी आगे बढ़ा। उसे झाड़ियों के पीछे कुछ हिलता हुआ दिखा। हाथी बोला, लगता है कोई यहाँ है। लेकिन हिरण बहुत समझदार था। जैसे ही हाथी पास आया, हिरण धीरे से दूसरी झाड़ी में चला गया। हाथी बोला, अरे, अभी तो यही था। पास ही बैठा खरगोश धीरे धीरे हंस रहा था। खरगोश अपने बिल से बाहर झांक रहा था। तभी हाथी उधर आया। खरगोश जल्दी से अंदर घुस गया। हाथी बोला, यहाँ जरूर कोई है। उसने अपनी सूंड अंदर डाली। खरगोश गुदगुदी से हंस पड़ा। हाथी, हाँ, पकड़ लिया। खरगोश बाहर आया और बोला, अरे, मेरी गुदगुदी कर दी। अब हाथी चट्टान के पास गया। उसे वहां शेर की पूंछ दिख गई। हाथी जोर से बोला, शेर, मैं देख रहा हूँ। शेर धीरे धीरे बाहर आया। शेर, अरे, मेरी पूंछ ने धोखा दे दिया। सब जानवर हंसने लगे। तोता पेड़ पर छिपा था, लेकिन वह चुप नहीं रह सका। वह धीरे से बोला, हाथी इधर आ रहा है। हाथी ने आवाज सुन ली। तोता, मिल गया। तोता तुरंत उड़ गया। हाथी बोला, अरे, उड़ गया।
सांप सूखी लकड़ी जैसा बनकर पड़ा था। हाथी ने देखा और बोला, यह लकड़ी अजीब लग रही है। तभी सांप सरक गया। हाथी चौंक गया। अरे, यह तो सांप है। तालाब के पास हाथी पहुंचा। वह पानी पीने लगा। तभी कीचड़ में से आवाज आई, छपाक। मगरमच्छ बाहर निकला। हाथी बोला, पकड़ लिया। घास के ढेर के पीछे बैल खड़ा था, लेकिन उसकी बड़ी बड़ी सींग दिख रही थी। हाथी बोला, बैल, बाहर आ जाओ। पास में घोड़ा भी पकड़ा गया। मोर झाड़ी में छिपा था, लेकिन अचानक बारिश की हल्की बूंदें गिरने लगी। मोर खुद को रोक नहीं पाया। उसने नाचना शुरू कर दिया। हाथी बोला, मोर मिल गया। ऊंट झाड़ियों के पीछे छिपा था, लेकिन सबको पकड़ा हुआ देखकर वह हंसने लगा। उसकी लंबी गर्दन दिख गई। हाथी बोला, ऊंट, तुम भी पकड़े गए। अब सब जानवर पकड़े जा चुके थे, लेकिन हिरण अभी भी नहीं मिला था। सभी उसे ढूंढने लगे। तभी हिरण पेड़ के पीछे से बाहर आया और बोला, धप्पा। सब चौंक गए। हिरण बोला, मैं सबसे पहले पेड़ तक पहुंच गया। सब जानवर ताली बजाने लगे। जब सब जानवर इकट्ठा होकर हंस रहे थे, तभी बंदर बोला, बंदर, अरे दोस्तों, अभी खेल खत्म नहीं हुआ। मैं एक बार फिर छिपूंगा। इस बार कोई मुझे नहीं ढूंढ पाएगा। सब जानवर बोले, ठीक है। फिर से लुका छिपी। इस बार भालू को धप्पा बनाया गया। भालू ने पेड़ के पास आंख बंद करके गिनना शुरू किया। भालू, 1, 2, 3, 4, 5, मैं आ रहा हूँ। सब जानवर फिर से छिपने लगे। बंदर इस बार पेड़ की सबसे ऊंची शाखा पर चढ़ गया। वह पत्तों के पीछे छिपकर धीरे धीरे हंस रहा था। बंदर धीरे से, इस बार तो कोई मुझे नहीं ढूंढ पाएगा। तभी शाखा चरर की आवाज करने लगी। नीचे खड़े हिरण ने ऊपर देखा, लेकिन हिरण कुछ बोलता उससे पहले ही धड़ाम, बंदर सीधे पत्तों के ढेर में गिर गया। बंदर पत्तों में से सिर निकालकर बोला, बंदर, मैं तो बस नीचे का नजारा देख रहा था। लेकिन सब जानवर हंसने लगे। हाथी जोर से हंसा। खरगोश जमीन पर लोट लोट कर हंसने लगा। तोता बोला, अरे बंदर, छिपना था या कूदना? भालू बोला, मुझे तो ढूंढने की जरूरत ही नहीं पड़ी। अब सभी जानवर हंस रहे थे। शेर बोला, आज का खेल बहुत मजेदार था। बंदर बोला, कल फिर खेलेंगे। तोता बोला, लेकिन कल धप्पा कौन बनेगा? सबकी नजर भालू पर गई। भालू घबरा गया। अरे, मैं नहीं। और सारे जानवर हंसते हंसते जंगल में दौड़ने लगे। कहानी की सीख, मिलजुल कर खेलना और दोस्तों के साथ हंसना सबसे बड़ी खुशी है।